এই গেটটা খোলো। 38, 938। কত হয়েছে? 938। ভোল্টেজ পাওয়া যাচ্ছে না। কি হলো, জ্যাম হয়ে গেল কেন? লোডে নাকি? পুরোটা তো খুলতেই হবে, পুরোটা খুলতে হবে। টাইট হয়ে গেল কেন? ভাই নাকি बार बार स्केलिंग हो रहा है यार, ओवर हीट हो गया। स्केलिंग हो गया ना, वो बाहर निकाल। सर এটা ধরেন, पूरा स्केलिंग हो गया। देखुन सर 1000 डिग्री आप स्केलिंग हो जाए। पकड़ सो रिकॉर्डिंग कर। 700 ডিগ্রিতে গলে যাচ্ছে, ওটা তো পুরো স্কেলিং হয়ে গেল। निकल रहा है जो फ्रीज वगैरह रहता है वो चला हुआ। सर पूरा 750 डिग्री। ये कितना टेम्परेचर सर? अभी दिखाना है 800 डिग्री। बंद किया ना 938। हाँ हाँ हाँ। করবেন না, থেকে বেশি দেন পর